आज तो मैंने अपने फ्रेंड को 50 कैंडी वाला जूस पिला दिया, जिसे पीने के बाद वो पिछले 15 घंटे से बिस्तर से ही नहीं उठा। तो लेवल 1 में उसे उठाने के लिए मैंने ट्राई की अलार्म घड़ी। फिर लेवल 2 में अपना देसी जुगाड़ आजमाया और लेवल 3 में तो मैंने मिक्सर का सहारा लिया, जिसकी घर घर से भी उसकी नींद नहीं हुई। फिर मैंने सोचा इसके कान के पास ड्रिल मशीन यूज करके देखता है, और लेवल 5 में तो मैं इसके पास बैठकर वही गिटार बजाना स्टार्ट कर दिया। और सबसे आखिरी में मैंने अपना हुकूम का इक्का निकाला और इसके कान में गुदगुदी कर दी।